लोग मुझे देखकर बोलते हैं, अरे बस एक छोटा सा प्लांट ही तो है। पर किसी ने ये नहीं पूछा कितनी बार हवा से लड़ा हूँ, कितनी बार धूप में जला हूँ। मैंने बस एक बात याद रखी, रोज थोड़ा सा ग्रो होना है। और आज मैं खिला हूँ, कल और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनूंगा। तुम भी बस लगे रहो, एक दिन फूल जरूर बनोगे।